यार देखो, मेरे इधर की साइड है पोलो और इधर की साइड है स्विफ्ट। तो स्विफ्ट नहीं, और कोई भी गाड़ी देख सकते हैं जिसमें यहाँ पे स्ट्रिप लगी होती है छत को और इस वाले साइड पिलर को जोड़ने के लिए। यहाँ पे स्पॉट वेल्डिंग होती है इसके नीचे की साइड, उसके ऊपर से इसे कवर कर दिया जाता है। बट वहीं अगर हम फॉक्सवैगन की गाड़ियों की बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे प्रॉपर इसमें ना आपको लेज़र वेल्डिंग मिलती है। तो इसके कंपैरिजन में ना ये गाड़ियाँ जो हैं इसमें रेटलिंग नॉइस कम आती है। उसके पीछे रीज़न क्या होता है, इसके नीचे ना 4 से 5 साल बाद आपकी रस्टिंग आनी स्टार्ट हो जाती है, डस्ट जमा हो जाती है, रस्टिंग आनी स्टार्ट हो जाती है। कभी आप इस स्ट्रिप को ना हटाकर देखेंगे तो इसके नीचे रस्टिंग आ जाती है, जिसकी वजह से गाड़ी में ना 4 से 5 साल बाद एक रेटलिंग नॉइस आनी स्टार्ट हो जाती है, खड़खड़ाहट की आवाज़ जिसे बोलते हैं। तो ये फ़र्क होता है एक इस गाड़ी और एक फॉक्सवैगन की गाड़ियों में। तो आप बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।